कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। तो है गाइस, वेलकम टू माय प्रैंक चैनल। तो आज का प्रैंक कुछ अलग ही किस्म का धांसू वाला होने वाला है। तो यहाँ पर स्प्रे दिखाई दे रहा है, तो स्प्रे तो मैं ऐसे ऐसे छींचूंगा, ऐसे फेंकूंगा। उसके बाद वो जो है मतलब फेंक वाला जो छींकने वाला होता है ना, तो वो वाला छींकूंगा, ऐसे फेंक जैसे छींकूंगा। लेकिन स्प्रे से यहाँ से जाएगा, पानी जैसे निकलेगा, लेकिन पब्लिक को ऐसे लगेगा कि मेरा मुंह से निकल रहा है। तो आप लोग अंत तक बनाए ना, बहुत ही शानदार और धांसू वाला होने वाला है। तो वीडियो में चले देखिए। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। कौन है? कहाँ से आते हैं? बहन डर गई, बहन डर गई। रुक, तेरे को बताते तेरी पता नहीं मेरे को जानता नहीं। No. इतनी खुशी मुझे आज तक। म्यूजिक। तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ सूर्य नमस्कार करो या फिर अनुलोम विलोम, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।